सारा विश्व को डराई म्यांमार भूकंप बारंबार भूकंपर झटका आसुछि। गतकाली पुणी 5.1 तीव्रतार भूकंप मांडलय अंचल को थराई। प्रशांत महासागर में टोंगा द्वीपपुंजरे बड़ धरणर भूमिकंप होइछि। न्यूजीलैंड निकटवर्ती टोंगा द्वीपरे 7.1 तीव्रतार एक शक्तिशाली भूकंप अनुभूत होइछि। एहा परे सुनामी चेतावनी जारी करा जाइछि। एहार प्रभाव भारतीय भूखंडरे विचलन सृष्टि करिब कि ओडिशा पई डर भावे जनाशुना बंगोपसागर फाट अस्थिर होइजिब कि एभली आशंका उंकी मारिछि। भूकंप प्रवण अंचल नहेले भी ओडिशा विपदमुक्त नुहे। विशेषज्ञों मतरे म्यांमार भूखंड ओडिशा ठारू दूरे नाही। म्यांमार ओडिशा उपकूलरू मात्र 800 किलोमीटर दूर। 2016 अगस्त 25 तारिख में म्यांमार आसीथिबा भूकंप जोगु उपकूल ओडिशा थरिथिला। विशेषज्ञों मतरे म्यांमार भूकंप केन्द्रस्थल में एभली शक्ति उत्पन्न हेला भयंकर ध्वंस लीला बिहाइला। 334 आणविक बोमा विस्फोरणर शक्ति भूकंप केन्द्रस्थल निर्गत होइथिला। सारा विश्व भूखंड भितरे किछि बड़ धरणर हलचल। विश्वव्यापी भूखंड वर्तमान अस्थिर रहुथबा लक्ष्य करा जाउछि। केतेबेले केउंठी किछि भी होई पारे। भूकंप प्रवण अंचल नहेले भी ओडिशा विपदमुक्त नुहे। म्यांमार भूकंपरे कोलकाता जाए कंपन अनुभूत होइथिला। 2004 सुमात्रा रे आसीथिबा भूकंप हेतु सुनामी अंडमान निकोबर सह चेन्नई रे प्रबल रचिथिला। वर्तमान विभिन्न भूखंड में अस्थिरता देखा देइछि। एहा आगको भी जारी रही पारे। साधारणतः गोटे स्थान में भूकंप उत्पन्न हेले परवर्ती समय अन्य किंबा निकटवर्ती भूखंड में भूकंप आसिबार नजिर रही। गत फेब्रुआरी रे ओडिशा रे 5.1 तीव्रतार भूकंप झटका अनुभूत होइतिला। पुरी, भुवनेश्वर, पारादीप, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, बारिपदा, बालेश्वर समेत कोलकाता पर्यंत भूकंपर झटका अनुभूत होइतिला। नेशनल सेंटर फॉर सेसमोलॉजी रिपोर्ट मुताबक भूकंपर केन्द्र थिला बंगोपसागर। पुरी ठारू 286 किलोमीटर पूर्व, भुवनेश्वर 297 किलोमीटर पूर्व दक्षिण पूर्व एवं ब्रह्मपुर पूर्व 394 किलोमीटर दूर रे समुद्र भितर थिला भूमिकंपर उत्पत्ति स्थल। केन्द्र स्थल में तीव्रता थिला 5.1 और गभीरता थिला 91 किलोमीटर। गभीरता कम होइथिले क्षयक्षति बढ़िथांता। 5.1 तीव्रतार भूकंप सेभली बड़ नुहे। मात्र ओडिशा रे धरणर भूकंप संख्या बहुत कम। विशेषज्ञ कहते पुरी निकटवर्ती बंगोपसागर जोंठारे भूकंप उत्पन्न होइथिला सेठारे प्लेट बाउंडरी नाही। मात्र बहु प्राचीन दुईटी फाट रही जहाँकि बहु वर्षरू सुप्त और निष्क्रिय अवस्था थिला। कौनसी बड़ चाप जोगु सेही फाट धीरे धीरे सक्रिय हेउछि। चाप बढ़िबारु से अंचलर भूकंप उत्पन्न हेउछि। आगकू भूकंपर तीव्रता जदि बढ़िबो तेबे उपकूल ओडिशा पई आनिपारे बड़ विपद। भूकंपर केन्द्र स्थलरू ओडिशार प्रमुख सहरर दूरता 200 किलोमीटर रु 300 किलोमीटर भितरे। बड़ तीव्रतार भूकंप आसिले बड़ विपदर आशंका को एड़ाई दिया जाई न पारे। सूचना योग्य 1982 मसीहा एप्रिल 1 तारिख में पुरी ठारू 149 किलोमीटर दूर रे समुद्र भितरे 5 रु अधिक तीव्रतार भूकंप केन्द्रीभूत होइथिला। जातीय विपर्यय परिचालना कर्तृपक्षक पक्षरू प्रस्तुत सेस्मिक हाजार्ड मैप रिपोर्ट अनुसार समग्र उपकूल ओडिशा रे जो भूखंड रही सेठारे 6.1 तीव्रता पर्यंत भूकंप आसिपारे। सेपरि महानदीर ग्रोबेन अंचल में 5.3 तीव्रता पर्यंत भूकंप आसिपारे। सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, संबलपुर, देवगढ़, अनुगुल, तालचे, ढेंकानाल, जाजपुर, कटक, खोर्धा, भुवनेश्वर, पुरी, जगतसिंहपुर, पारादीप, केन्द्रापड़ा, भद्रक, बालेश्वर, मयूरभंज भूकंप प्रवण जोन 3 परिसरभुक्त। सेपरि भूकंप प्रवण जोन 2 रे रही मालकानगिर, कोरापुट, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, कंधमाल, नवरंगपुर, कलाहांडी, नुआपड़ा, बलांगीर, सोनपुर, बौद्ध, नयागढ़ और केन्दुझर। ब्यूरो रिपोर्ट, स्वतंत्र ओडिशा लाइव।